इंडिया का रहने वाला हूँ। जो व्यक्ति को सर्दी खांसी हो आप घर बैठे इलाज कर सकते हैं। बहुत आसान है। बहुत आसान है। जो बोलना चाहिए ऐसा कर। हाँ करोगे। हाँ पढ़े ऐसा कर दो। हाँ ज़्यादा तो नहीं रहा। इस सर्दी के लिए ऐसा किया जाता है। 30 सर्दी हो तो ऐसा करो घर पे बैठकर। सर्दी खांसी सही सर्दी खांसी बुखार जल्दी सही हो जाता है। दिन में 3 बार करो, 5 दिन में सर्दी खांसी चला जाएगा। अभी आप बोलो। मैं गिनूं कि बोलूं? Okay. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30। बिल्कुल है। एक, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30। ये हर जगह पे 30 बार करना है। दिन में 3 बार करो, 5 दिन में बीमारी सही हो जाएगा। उससे पहले मैं दवा खाऊंगा आगे। एक, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30। कैसा लग रहा है तो बताओ। नींद आ रहा है। Давай Мануэль. Sahid. 11, Is it talking? 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, उल्टा पड़ता है। ज़्यादा हो गया। अकेला गंजी वीडियो निकाल देगा। आप बोलो। ये नहीं होगा तो अगर चाहिए नहीं मिलता है आपको तो इस चम्मच से या ये चम्मच से इससे आप यूज कर सकते हैं। पेन खाली पेन इसका नील खाली हो जाए तो ये पेन से भी आप कर सकते हैं। ओके, Thank you very much. दिन में 3 मरतबा करना है, 3 दिन। 3 से अगर नहीं होता तो 5 दिन आप कर सकते हैं। 5 दिन के अंदर अंदर आपको इस बीमारी से आराम मिलेगा। ओके।